वैसे तो रिश्तेदारों को हम खुद नहीं चुनते, लेकिन दोस्तों को हम खुद चुन सकते हैं। लेकिन कई बार हम उनको पहचान नहीं पाते। मुझे ऐसा लगता है कि जब आपकी लाइफ में कोई खुशी हो तो आप किसको अपने साथ देखना चाहोगे, और अगर किसी की लाइफ में कोई दुख हो जाए तो कौन है वो जिसके साथ आप खड़े होना चाहोगे। आई थिंक वही लोग आपके दोस्त होते हैं, और आई थिंक इतना काफ़ी है पहचानने के लिए।